हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आप देख रहे होंगे कि आज जो है मौसम कितना ख़राब हो रहा है। देखो, दिन क्या रात से जो है बारिश लगी हुई है। बिल्कुल अभी तक जो है बारिश की धार थमी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। और टाइम क्या होता था कि लगती थी बारिश, या तो सुबह के टाइम लगती थी या तो फिर शाम के टाइम लगती थी। लेकिन मतलब एक टाइम जो है आसमान साफ़ हो जाता था। लेकिन आज जो है मतलब कल रात से जो है मौसम साफ होने का नाम नहीं ले रहा है। बारिश जो है लगातार जो है लग रही है।